तुम छुपा ना सकोगी मैं वो राज हूँ, तुम भुला ना सको। अरे भाई भाई गिरा दिया यहाँ पे, सिक्का तेरा हाथ में लगा। अच्छा, हमको सिखा रिया है। तुम छुपा ना सकोगी मैं वो राज हूँ, तुम भुला ना सको। नो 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 यहाँ पे क्या हुआ? अरे हो गया, ठीक है भाई, कॉमन चीज है, हो जाता है। क्या हो गया? ज़्यादा पड़ गया था भैया? अरे हो जाता है भाई। भाई तुम ऐसा बोल रहे हो, ऐसा मारोगे? फालतू मत बोलिए, मारोगे? फालतू मत बोलिए, आप क्या करोगे? पड़ गया तो पड़ गया, हमसे आदमी से गलती नहीं होता है भाई, हो गया। उधर देखो, उधर कैमरा लगा है, हम लोग प्रैंक शूट कर। हाँ पल के झुकी है, सांसें रुकी है, कोई हमें पुकारे। अनजानी राहें थामे है बाएं, हम ही नहीं हमारे। तो मन मेरा पहले भी रातों में अक्सर ही चाहत के हाँ सपने सजोता था। पहले भी धड़कन ये धुन कोई गाती थी, पर अब जो हो पानी था। ठीक है, गुस्सा मत होना। एक बार कैमरा को हाई करो। ये पानी था, लिखन पानी था। हाँ, ये वीडियो हम लोग यूज़ कर सकते हैं ना यूट्यूब पे? कैमरा को हाई कर दो, एक बार हाई कर दो, कैमरा को हाई कर दो। थैंक यू। सॉरी, अरे पड़ जाता है भाई, क्या हो गया? बोलना बड़ा बना रहा है, प्रैंक कर रहा है भाई लोगों से। कैमरा को हाई कर दे भाई। पानी था। हाँ भाई देखो। हाँ पता है नेवर माइंड है। माइंड। एक्चुअली वी आर शूटिंग प्रैंक वीडियो।